मिंकी मिंकी मिंकी। हेलो हेलो बेबी। देखियो अभी ऐसे हिल रही थी और एकदम शांत बैठ गई, लेटी हुई है किंकू किंकू। मिंकी मिंकी बेबी। बू किंकू डॉक्टर। मिंकी मिंकी देखते हैं फिर उसके बाद ये रिएक्शंस देती है कुछ। मिंकी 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 मिंकी। अच्छा अभी सारी नींद आनी है बिल्ली। अच्छा सो जा सो जा सो जा, अब मत खोलियो, सो जा। देखा, जो बोलते हैं उसका ऑपोजिट कर। उठना नहीं है, सोना है। सो जा सो जा, उठना, आंखें नहीं खोलनी है अब। सो सो जा सो जा सो जा सो जा। कम से कम 2 घंटे सो, फिर मैं भी सो। क्या मम्मी? ये दोबारा चल गई क्या? हाँ वो अगर बंद नहीं करेंगे तो दोबारा स्टार्ट हो जाएगा। मिंकू मिंकी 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 मिंकी। बंद कर दे वीडियो, कुछ नहीं कर रही है। बंद कर दे वीडियो। शी नॉट डूइंग एनीथिंग ना, लेट हर स्लीप। अभी तो इतना कुछ कर रही थी हाँ यार। तो कोई बात नहीं, बंद कर दे, डिलीट कर दे, बिकॉज वो स्पेस जबरदस्ती की घेरेगा। नहीं, इसका कोई वीडियो एडिट नहीं करना। अच्छा अब तो बंद कर दे, शी स्लीपिंग। नहीं देख, शी हैज आइज ओपन। मैं वो नींद में ही खोल रही है, अभी वियर्ड से आइज कर लेगी अपनी, देखिए इधर उधर। मम्मी इज टिकलिंग मिंकी। उफ, मेरी मम्मी मुझे कितना परेशान करती हैं, उफ। टांगे देख किंकू। क्या पकड़ना है, क्या चाहिए, पोस्टर चाहिए? क्या बड़बड़ी आके करके देख रही है, क्या चाहिए? देख किंकू इसकी। फेंक दिया पोस्टर को, क्यों है यहाँ पे? किंकू शी इज टीजिंग यू। कर रही है तो अच्छे अच्छे अच्छा, जबान चढ़ाती है मम्मी को। गई नजर कैमरे पे, ये क्या हो रहा है? अच्छे क्या क्या कह रही मम्मी लेट मी ये स्लीप ये प्लीज। क्या है, ये क्या है, ये क्यों बनाया है? ये क्यों बनाया है? ये किसके लिए बनाया है? तोती, ये क्यों बनाई, भीख क्यों बनाई हुई है? किंकू वहाँ मत कर उसको प्लीज ज़्यादा। अच्छा कान में भी? ये क्या है? मिंकी द प्रिंसेस। कहाँ टेढ़ी मेढ़ी हो गई, सीधा सुलाया था तुझे उधर, वहाँ कहाँ पहुँच गई है? हैं, क्या हो रहा है? किंकू इसने बहुत जल्दी नहीं वो अपने आप को करना सीख लिया। मिंकी ये क्यों बनाया है?
मिंकी। ये क्यों बनाया है? स्टॉप करके दोबारा बना लेता है वीडियो, पहला वाला डिलीट कर देता है।